ये इंस्टा कप्पा का रिचार्जेबल मिनी चॉपर है। इसमें हम वेजिटेबल चॉप कर सकते हैं। इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। इसके साथ चार्जिंग केबल मिली हुई है। ये इसकी क्वालिटी प्लास्टिक की काफ़ी अच्छी है। ब्लेड है साथ में। ये चार्ज है। हाँ, ये चार्ज है, हमने चेक कर लिया। अब हम इसमें अनियन चॉप करके देखेंगे। हमने मोटी मोटी फाइन चॉप अनियन इसमें डाल दी। अब हम इसे चॉप करके देखेंगे। कुछ ही सेकेंड में बिल्कुल बारीक चॉप हो गई। हमें मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है। बिल्कुल बारीक चॉप अनियन काफ़ी अच्छा है।